This video I taught you the first part of the chapter where the narrator is the thief who lied to another main character who is Anil and said that his name is Hari Singh. Okay, basically he is a thief और वो सब चीज़ें चुराता है, तो अपने ex employers और अब पुलिस से escape करने के लिए वो हर मंथ अपना नाम चेंज करता है. हरी ने जब अनिल से काम मांगा तो अनिल सेड कि वो उसे पे नहीं कर पाएगा, बट हरी था उसने उससे पूछा कि क्या वो उसको फीड कर सकता है. देन अनिल आस्क्ड हिम दैट इफ़ ही कैन कुक देन ही कैन फीड हिम. अगेन हरी रिप्लाइड एंड ही सेड दैट ही कैन कुक, बट द मील दैट ही कुक लास्ट नाइट वॉज टेरेबल. And that due to this reason, Anil gave the whole meal to the stray dogs. But Anil was a good person. He said that he will teach him how to cook. He will even teach Hari how to write his name, the full sentence, and to add numbers. To that, Hari was very grateful to Anil because he knew that once if he will know how to write things, how to add numbers, there will be no limit what all he can achieve in his life. Okay, this is all where we have done in the previous video. We will read further from this very page number 9, last paragraph. Let's read. I was quite pleasant working for Anil. I made the tea in the morning and then would take my time buying the day's supplies, usually making a profit of about a rupee a day. I thought he knew I made a little money this way, but he did not seem to mind. Okay, so pleasant का मतलब होता है sense of happy, ठीक है, satisfaction, enjoyment. You enjoy things, you are pleasant. Okay, supplies का मतलब होता है a stock or amount of something supplied or available for some use. ठीक है, उसको हम बोलते हैं supplies. ठीक है, so what is the meaning of this paragraph? Basically Hari enjoyed working for Anil. Hari को अच्छा लग रहा था अनिल के लिए work करना. So what was his routine? He used to make tea for him in the morning and then he used to go out to buy some groceries for the day. He would also keep 1 rupee in his pocket every day for the money that Anil used to give him for daily groceries. तो वो जो daily groceries के लिए जो पैसे देता था अनिल हरी को, उसमें से वो 1 रुपये बचा कर अपने पास रख लेता था. ठीक है, एंड ही थॉट, हरी को लगता था कि अनिल न्यू अबाउट दिस दैट ही टुक अ रुपी एवरी डे, बट ही डिड नॉट माइंड, ही वॉज फाइन विद इट. उसको ऐसा कुछ माइंड नहीं किया उसने कभी भी, ही वॉज ऑलवेज फाइन विद इट. ओके, लेट्स रीड फर्दर. अनिल मेड मनी बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स. फिट्स एंड स्टार्ट्स मीन्स नॉट वर्किंग ऑन समथिंग कॉन्स्टेंटली. ही वुड बोरो 1 week. बोरो मीन्स टेक फ्रॉम समवन एंड यूज इट. ठीक है, इन द विद द इंटेंशन ऑफ रिटर्निंग इट. बोरो मतलब होता है कि कोई चीज़ लेना, बट ऐसा इंटेंशन होना कि हम उसको वापस भी करेंगे. लेंड द नेक्स्ट, लेंड मीन्स ग्रांट टू समवन द यूज़ ऑफ समथिंग और द अंडरस्टैंडिंग दैट इट विल बी रिटर्न. कभी किसी से बोरो करता था, कभी किसी और को पैसे देता था विद द इंटेंशन कि वो किसी से वापस भी लेगा वो पैसे. ठीक है, लेट्स रीड फर्दर. He kept worrying about the next check, but as soon as it arrived, he would go out and celebrate. It seemed he wrote for magazines, a queer way to make a living. Queer means a strange, a very odd way. ठीक है, so this paragraph means that Anil did not have any regular income. उसकी कोई regular income नहीं थी, कोई regular job नहीं थी जो वो करता था. वो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ करके अपना पैसा बनाता था. एज ही यूज टू अर्न मनी बाई डूइंग डिफरेंट एक्टिविटीज़. ठीक है, ही डिड नॉट हैव एनी फिक्स जॉब. उसके पास कोई भी फिक्स जॉब नहीं थी. द नरेटर सेज, नरेटर कौन है यहाँ पे? थीफ है, जिसका नाम हरी सिंह है इस टाइम पर. ठीक है,
that Anil used to be worried about his paychecks all the time, but as soon as he would receive a check, he would go out with friends and celebrate. तो वो अपनी checks के लिए परेशान रहता था, बट जैसे ही उसे अपनी चेक्स मिलती थी अपने काम की, वो जाता था बाहर अपने फ्रेंड्स के साथ और सेलिब्रेट करता था. द नरेटर थिंक्स दैट ही यूज्ड टू राइट फॉर मैगजीन्स एंड द नरेटर आल्सो थिंक्स दैट इट टू बी अ स्ट्रेंज वे टू मेक मनी. तो नरेटर को लगता था कि वो मैगजीन्स के लिए लिखता था और उसको ये भी लगता था कि ये बहुत ही स्ट्रेंज तरीका है अपनी लिविंग बनाने का, अपनी लिविंग अर्न करने का. ओके, लेट्स रीड फर्दर. वन इवनिंग ही केम home with a small bundle of notes saying he had just sold a book to a publisher. At night I saw him tuck the money under the mattress. Tuck matlab hota hai to push, fold or turn. Theek hai, mattress matlab kya hota hai, gadde ko bolte hai mattress. Okay, let's read further. I had been working for Anil for almost a month and apart from cheating on the shopping had not done anything in my line of work. Line of work means the principal activity in your life that you do to earn money. So narrator ki principal activity kya thi, chori karna, stealing things. So sirf wo ek ek rupaye bacha roz ka bachane apna lene ke alawa usne koi bhi aisa kaam nahi kiya tha, matlab usne koi bhi chori nahi kari thi abhi tak. I had every opportunity for doing so. Anil had given me a key to the door and I could come and go as I pleased. He was the most trusting person I have ever met. Okay, so let's read further. What is the meaning of it? First, let's see. So, what happened one evening, suddenly Anil came with a bundle of money. Uske paas bahut sare paise the and he told Hari about it that he had just sold a book to a publisher. तो उसने एक publisher को अपनी book sell करी थी जिससे उसने ये पैसे कमाए थे. Before going to bed, Anil put the money under his mattress. तो सोने से पहले उसने अपने गद्दे के नीचे वो पैसे रखे. And Hari saw him putting the money there. और Hari ने ये चीज़ देख ली थी. Hari thought that he had been working for Anil for almost a month. तो Anil के लिए Hari एक month से काम कर रहा था. ओके, बट ही डिडंट चीट इट, ही हैड नॉट चीटेड हिम अपार्ट फ्रॉम अ रुपी दैट ही यूज टू मेक आउट डेली. तो उसने कोई भी चीटिंग नहीं करी थी, कोई भी स्टील नहीं करा था सामान, एक्सेप्ट वो एक रुपी जो वो डेली उसके डेली सप्लाईज के पैसों से निकाल लेता था. ओके, द नरेटर ऑल्सो थिंक्स दैट ही हैड अ चांस टू स्टील. नरेटर के पास चांस भी था, एज अनिल बहुत ही ट्रस्टिंग पर्सन था, उसने अपनी कीज़ दे दी थी अपने रूम की, जब वो आए, जब वो जाना होता था वो तब कर सकता था. एज वेल एज ही कुड कम एंड गो वेन एवर ही विश टू डू सो. हरी हैड बीन ट्रस्टेड अपॉन बाय हरी द मोस्ट. सो तो अनिल जो था उस हरी को बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता था, इसीलिए उसने अपनी की सब कुछ उसने बता के रखा था, सब कुछ ट्रांसपेरेंट था उन दोनों के बीच में. दैट वॉज द मेन रीज़न. ओके, लेट्स रीड फर्दर. एंड दैट इज़ व्हाई इट वाज सो डिफ़िकल्ट टू रॉब हिम. दैट इज़ द रीज़न उसके लिए वो डिफ़िकल्ट हो गया चोरी करना. इट्स ईजी टू रॉब अ ग्रीडी मैन बिकॉज ही कैन अफोर्ड टू बी रॉब्ड, बट it's difficult to rob a careless man. Sometimes he doesn't even notice he's been robbed and that takes all the pleasure out of the work. Well, it's time to make some real work. I told myself I'm out of practice and if I don't take the money he'll only waste it on his friends. After all, he doesn't even pay me. Okay, so what this means, he said that this was the only thing that was stopping Hari to steal. It was a thought that वो बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता था उस पर. ठीक है, अनिल ट्रस्टेड हरी वेरी मच एंड दिस वॉज द ओनली थिंग विच वॉज मेकिंग डिफिकल्ट फॉर हरी टू स्टील थिंग्स. ओके, हरी दिस
now this was the only thing that Hari stopped, that was stopping Hari from stealing, as Hari thought that it is easy way to rob a greedy man. तो उसको लगता था, हरी को लगता था कि बहुत ईजी है greedy man को rob करना, rob मतलब उससे चोरी करना. To as because he has the capability or the money to get robbed, क्योंकि उसके पास इतना पैसा होता है, इतना capability होती है कि वो चोरी कर भी लेगा तो भी अपने आप को खड़ा कर लेगा. As he knew about what he has lost for, but for a careless man like Anil, there was no use to steal as they sometimes don't even know, come to know that they had been robbed. तो but अनिल जैसे इंसान को जो बहुत केयरलेस है अपने मनी के लिए, जिसके पास ज़्यादा पैसा भी नहीं है और बहुत केयरलेस भी है, वो उसको रॉब करना इज़ डिफ़िकल्ट, बिकॉज कभी कभी ऐसा होता है कि उनको पता भी नहीं चलता कि वो चोरी हो रही है. ओके, ऑल्सो हरी फील्स दैट वेन समवन डजंट कम टू नो दैट ही हैज़ बीन रॉब देयर, देन देयर इज़ नो फन लेफ्ट इन रॉबिंग हिम. सो उसको ये भी लगता था, क्योंकि वो चोर था और वो काफ़ी सालों से चोरी कर रहा था, तो उससे ऐसा लगता था कि अगर किसी को पता ना चले कि वो उसके पास से चोरी हो रही है, तब फ़ायदा ही क्या है, मज़ा ही क्या है चोरी करने का. ठीक है, देयर इज़ नो फन इन रॉबिंग थिंग्स. ओके, देन हरी डिसाइडेड दैट ही वुड स्टार्ट विथ सम वर्क. ही हैड नॉट रॉब्ड एनी वन फॉर अ लॉन्ग टाइम. ही ऑल्सो जस्टिफाइज हिज एक्ट ऑफ स्टीलिंग अनिल्स मनी बाई टेलिंग हिमसेल्फ दैट इफ ही डिडंट स्टील इट then also Anil would waste it on his friends. He also thought that he had a right over the money as Anil didn't even pay him for the work he used to do. So what happened now Hari made up his mind ki ab wo rob karega, अपना act जो है, उसकी जो activity है वो अब start करेगा, क्योंकि बहुत time हो गया उसने किसी को भी rob नहीं किया है. एंड उसने अपने आप को इस सेंटेंस के लिए जस्टिफाई ऐसे किया कि उसने सोचा कि अगर वो रॉब नहीं करेगा, वो स्टील नहीं करेगा उसका मनी, तो वो सारा मनी अपने दोस्तों पे उड़ा देगा. और उसको ये भी लगता था कि उसका उस मनी पे राइट है, क्योंकि वो उसको पे नहीं करता है और उससे काम करवाता है. दैट इज़ द रीज़न ही जस्ट जस्टिफाइड हिमसेल्फ दैट ही विल नाउ स्टार्ट हिज वर्क एंड स्टार्ट स्टीलिंग मनी फ्रॉम. ओके, लेट्स रीड फर्दर. व्हाट हैपेंड, अनिल वाज स्लीपिंग, देयर वाज अ मूनलाइट दैट स्टेप्ड आउट ओवर द फ्रॉम द विंडो और उसके बेड पर पड़ रही थी. हरी धीरे धीरे स्टील करने की कोशिश कर रहा था, ही वाज क्रॉलिंग बेड के पास धीरे धीरे जा रहा था, जिससे कि वो अननोटिस्ड रहे और उसको सुनाई ना दे अनिल को कि कोई आ रहा है उसके पास, और धीरे धीरे अपना हाथ अंदर क्रॉल कर रहा था. अनिल जो था वो उस बहुत ही पीसफुली सो रहा था. ही वाज स्लीपिंग, ही डिडंट हैव एनी लाइन. लाइन कब होती है, जब टेंशन होती है, राइट, आई हैव टोल्ड यू. बट उसके वो बहुत ही पीसफुल था, कोई स्ट्रेस नहीं था उसको. एंड हरी थॉट दैट इवन ही हैड मोर लाइन्स ऑन हिज फेस, बट ही सेड दैट मोस्ट ऑफ देम आर द स्कार्स, निशान. स्कार्स मतलब निशान. आई एम रीडिंग द नेक्स्ट पैराग्राफ अगेन. माई हैंड स्लिड अंडर द मैट्रेस सर्चिंग फॉर द नोट्स. व्हेन आई फाउंड देम आई ड्रू देम आउट विदाउट अ साउंड. अनिल साइड, साइड मीन्स अ लॉन्ग डीप ब्रेथ, ऑडिबल ब्रेथ in his sleep and turned on his side towards me. I was startled means shocked, and quickly crawled out of the room. So what happened, that on the other hand Anil was carefree and thought good for others because he had such a nice face. तो उसके पास टेंशन क्यों नहीं थी उसके उसके चेहरे पर, क्योंकि वो हमेशा अच्छा सोचता था. He was carefree. Then हरी देन टुक आउट द नोट्स विदाउट मेकिंग एनी साउंड. और धीरे धीरे उसने सारे पैसे निकाले. अनिल टुक अ ब्रेथ इन हिज स्लीप. अनिल ने जोर से एक ऑडिबल ब्रेथ ली, डीप ब्रेथ, और उसकी तरफ मुड़ गया. देन ही वॉज डायरेक्टली फेसिंग हरी. हरी गॉट स्केर्ड अ बिट एंड हरी क्विकली लेफ्ट द रूम. और जल्दी जल्दी उसने रूम छोड़ दिया वहाँ से. ठीक है, लेट्स रीड फर्दर. व्हेन आई वॉज ऑन द रोड आई बिगैन टू रन. I had the notes at my waist, held
there by the string of the pajamas. I slowed down to a walk and counted the notes. 650s. I would live like an oil rich Arab for a week today. Week or two. So, what happened? What is the meaning of this? This means that Hari quickly left the room, and as soon as he left the room, he was running on the road. He started running as he had notes in his pajamas. He had tied it with the string of pajamas. Pajamas ki string hoti hai, usse usne bandh liye the. Then after a while, kuch der baad, Hari jo tha, thoda slow down hua, aur usne note counts kare. He had 12 notes of 50. ठीक है, ईच मेड इट 600 रुपीज़. तो उसके पास 600 रुपीज़ थे. देन हरी थॉट टू हिमसेल्फ दैट विद दिस मच मनी ही कुड लिव अ लग्जूरियस लाइफ लाइक अरेबियन शेख. तो अरेबियन शेख जो होते हैं SHEIKH, उनकी तरह वो लाइफ जी सकता है फॉर अ वीक और एटलीस्ट फॉर 2 weeks. ठीक है, आई एम एंडिंग दिस वीडियो हेयर. आई वॉन्ट यू टू गो थ्रू द एक्सप्लेनेशन, do the word meanings and difficult words, and if you have any doubt you can ask. Thank you.